बहुत ही मज़े की और कमाल की रेसिपी है और बहुत ही जल्दी बनने वाली बिसमी तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम शेफ बिलाल के साथ शेफ टेस्ट में आप सबको वेलकम जी तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़े की रेसिपी सर्दियों का मौसम है और ठंडी ठंडी हवा भी चल रही है साथ हमारा कहवा भी रेडी हो रहा है तो हम बनाने जा रहे हैं पकौड़ों की एक बहुत ही उमदा रेसिपी आप लोगों ने ऐसी कभी नहीं खाई होगी जी हम बनाना शुरू करते हैं बहुत के लिए सबसे पहले हमने ले लिया हरा प्याज है हमारे पास ग्रीन ओनियन अगर आपके पास ग्रीन ओनियन नहीं है तो आप जो साधा हमारे पास प्याज प्याजर होता है वो इस्तेमाल करेंगे तो इसका जो टेस्ट है इससे बहुत सॉफ्ट बनेंगे और बहुत ही मजे के बनेंगे फ्रेश क्रियर यानी कि सब्ज धनिया डालेंगे पालक पालक से एक तो पकौड़े आपके सॉफ्ट होंगे और दूसरा खाने में बहुत ही मज़े के होंगे मेरे पास जो इंग्रेडिएंट है सबसे पहले मेरे पास है बॉयल आलू उसके साथ बेसन है जो इसकी मेन होता है उसके साथ मेरे पास ऑनियन है उसके पास फिर मेरे पास ग्रीन ऑनियन है कुरियंडर है स्पिनिश है तो हम चीज़ों से मिक्सर बनाएंगे तो साथ साथ आप लोगों को दिखाते जाएंगे सबसे पहले है ऑनियन सब चीज सबज धनिया पहले हम कढ़ाई में घी ले लेंगे तक हमारा घी गर्म होगा तब तक हम अपना जो बैटर है वो रेडी कर लेते हैं पकौड़ों का हमारी कटिंग हो चुकी है अब हमारे पास जो पटाटो है आप इसको कटिंग करके भी डाल सकते हैं मैश भी कर सकते हैं मैच हाथों की मदद से इनको हल्का हल्का बरबरा सा कर लेंगे वेजिटेबल की क्वांटिटी के हिसाब से चेक करके इसके अंदर बेसन ऐड करेंगे थोड़ा सा रख लेंगे बाद में अगर जरूरत पड़ेगी तो फिर इस्तेमाल करेंगे अब है हमारे पास अजवाइन अजवाइन के बेशुमार फायदे हैं सर्दियों के दिन हैं हर दूसरे बंदे को नज़ला ज़ुकाम गला ख़राब तो ये थोड़ी सी गर्म होती है जिसकी वजह से आपकी तमाम बीमारियाँ ख़त्म हो सकती हैं तो और इसके लिए टेस्ट और हाजमा भी बहुत अच्छा रहता है इसको आप लोगों ने क्रश करके डालना है इसके बाद हमारे पास है खुश्क धनिया इसको भी हाथ से क्रश करके डालेंगे कोशिश किया करें कि जितना भी आपका स्पाइसेस हैं मसाले हैं वो बग़ैर मशीन से इसको क्रश किया जाए किसी ना किसी तरीके से तो इसकी जो खुशबू है वो भी बरकरार रहेगी और उसका जो जायका है फ्लेवर है वो भी बरकरार रहेगा मशीन के अंदर काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जल जाती हैं रेड चिल्ली क्रश क्रश्ड चिल्ली भी इसे भी कहते हैं लाल मिर्च अब बारी है तमाम मसालों के सरदार की वो है हमारे पास साल्ट अगर खाली नमक ही डाल दें पचास मसाले ना भी डाले हों तो गुजारा हो जाए लेकिन है। नमक के बगैर नहीं होगा आप तमाम चीजों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे हसबे जरूरत इसके अंदर पानी शामिल करेंगे हमारे पकौड़ों का जो मिक्सचर है वो बिल्कुल रेडी है अब हम बनाने जा रहे हैं पकौड़े इसके लिए हमारा जो घी रखा हुआ है वो बिल्कुल गर्म हो चुका है आए जी बनाते हैं आप रह्म। अगर आप हाथ से पकोड़े बनाएंगे तो उसकी जो शक्ल आएगी लुक आएगी वो बहुत मज़े की आएगी माशाल्लाह बहुत ही मजे का कलर आ रहा है पकोड़ों का हमारी मेहनत का इतना हक तो बनता है कि हमारी वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया जाए अगर हो सके तो दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा मज़े मजे की रेसिपी ताकि सर्दियों को वो भी एंजॉय कर सके वाह बहुत ही मज़े की और कमाल की रेसिपी है और बहुत ही जल्दी बनने वाली क्योंकि तो इसमें जो पोटाटो है बॉयल है ऑलरेडी और तो जो दूसरी चीज़ें हमने ऐड की हैं वो बहुत जल्दी पक जाती हैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारे पकोड़े हैं वो बिल्कुल रेडी हैं जी तो बहुत ही मज़े की रेसिपी है आप लोग इसे एक दफ़ा जरूर ट्राई कीजिएगा इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा एंजॉय करेंगे इसके साथ अपने भाई और वीर को दीजिए इजाज़त इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़